हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं AKR5 में ये प्रॉब्लम आ रही है। ऑन करते हैं तो ऐसी आवाज़ आती है। आइए देखते हैं ये किस चीज़ की प्रॉब्लम है। चेक करते हैं इसको खोल के। लेट्स सी। चलिए इसको खोल के देखते हैं। क्या प्रॉब्लम है इसमें। ये देखिए यहाँ पे ये जो पेपर पिकर रोलर है यहाँ पे जाम है, फंसा हुआ है। अब देखते हैं ये क्यों फंसा है, चेक करते हैं। जहाँ तक मुझे दिख रहा है इसके नीचे देखिए ये प्लास्टिक का कागज़ फंसा, कोई पीस टूटा है, वो फंसा हुआ है। चलो इसको निकाल के देखते हैं। ये प्रिंटर ठीक होता है, ये इसकी साउंड बंद होती है। ये पीस निकाल के देखते हैं इसको। ये देखिए किसी प्रिंटर का कोई पार्ट टूट के इसके बीच में फंसा हुआ था। अब इसको चला के देखते हैं। हम इसको ऐसे ही स्टार्ट करके देखते हैं कि इसकी पीस निकालने के बाद इसकी आवाज़ बंद हुई। हम इसको प्रेस करेंगे, नहीं अभी भी फंसा हुआ है। और चेक करते हैं इसको। ये पीछे से ये खोल के चेक करते हैं कि इसमें ये यहाँ तो पीस नहीं टूटा हुआ और कोई चीज़ फंसी हो। ये देखिए यहाँ ना फंस गया है। यहाँ पे मैंने इसका साइड वाला ढक्कन खोला, और जो ये वाला गियर है इसको मैंने हाथ से मैनुअली ये देखिए नीचे की ओर घुमाया। इसको घुमाने से वो देखिए अपने आप घूमने लगेगी। थोड़ा सा जोर लगेगा इसको। ये अपने एक बार इसको घुमाकर अपनी पोजीशन पर आ जाएगा। ये मैं दिखाता हूँ। ये मैंने थोड़ा सा घुमाया है, थोड़ा सा जोर लगता है, इसको अपनी पोजीशन पर आ जाएगा। ये देखिए थोड़ा सा आ गया है, बस थोड़ा सा रह गया। इसको बस इस गियर को नीचे की ओर घुमाना है। फिर वो अपनी पोजीशन पर आ जाएगा। वो वाला गियर वो अपनी पोजीशन पर आ गया है। हम इसको चला के देखते हैं। ये देखिए इसमें से एक और चीज़ निकली है। किसी ने इसमें ढक्कन घेर दिया, पेपर के साथ चला गया होगा। ये वहाँ पे जाम हो रहा था ट्रे में। चलिए हम इसको फिर दोबारा चेक करते हैं कि इसकी आवाज़ बंद हुई। ये देखिए इसकी आवाज़ बिल्कुल बंद हो गई है। चलिए हम इसका पूरा पैक करते हैं इसको, फिर चल प्रिंट निकाल के देखते हैं। हम इसको दोबारा पैक करते हैं। देखिए इसको
यहाँ से पकड़ कर नीचे कर लीजिए, फिर ये इजीली अपनी जगह पे फिट हो जाएगा। और इसके हम नट लगाएंगे। चलिए हम इसको चेक करते हैं, प्रिंट निकाल के चेक करते हैं कि हमारा प्रिंटर ठीक होगा। ये देखिए बिल्कुल आवाज़ भी बंद हो गई है। रेडी हो गया, हम इसको प्रिंट निकाल के देखेंगे इसका। ये देखिए प्रिंट आ गया इसका। वो ये हमारा प्रिंटर ठीक हो गया है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।